तो चलिए भाइयों, वीडियो को शुरू करते हैं। आज के वीडियो में हम दिखाने वाले हैं कि स्क्रीन रिकॉर्डर में साउंड को कैसे ऑफ किया जाता है। तो चलिए सेटिंग में जाते हैं। सेटिंग में जाने के बाद धीरे धीरे स्क्रॉल करने के बाद सबसे नीचे में आइएगा, सिस्टम्स ऐप। इसमें आप आने के बाद सबसे नीचे देखिए यहाँ लिखा होगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग। इसको टच करने के बाद यहाँ शो किया जाएगा कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग अलाउ है या नहीं है, आपको साउंड रखना है कि नहीं रखना है, ये आपका मर्जी। तो धन्यवाद। आज का वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब प्लस शेयर जरूर करें।